ये सिंपल सी ट्रिक इतनी वायरल हुई कि एक आदमी ने इसे खुद टेस्ट करके देखा कि क्या ये सच में जीनियस है। अक्सर लोग फ्रूट्स और वेजिटेबल के स्क्रैप्स को सीधे मिट्टी पर फेंक देते हैं, लेकिन उन्हें पता नहीं होता कि बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स हवा में ही वेस्ट हो जाते हैं। असली मैजिक मिट्टी के नीचे होता है। इस ट्रिक में एक परफोरेटेड बॉटल यानी छेद वाली बॉटल मिट्टी के अंदर दबा दिया जाता है और उसके अंदर फ्रूट्स, पिल्स और वेजिटेबल स्क्रैप्स डाल दिए जाते हैं। बॉटल के छोटे छोटे होल्स वर्म्स के लिए एक हाईवे की तरह काम करता है। वर्म्स अंदर आकर इन स्क्रैप्स को नेचुरल ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर में बदल देते हैं और न्यूट्रिएंट सीधा पौधों की रूट्स तक पहुंचने लगती है। अब इंटरेस्टिंग बात यह है कि यह मेथड इतना इफेक्टिव निकला कि अब लोग इसके लिए प्रोफेशनल स्टील कंपोस्ट कंटेनर्स तक यूज कर रहे हैं। ना बदबू ना गंदगी, बस सिंपल और स्मार्ट गार्डनिंग।